questionnaires. Questionnaires. When I talk about the questionnaires, we have two types of questionnaires. That is adopted questionnaires and one is the created one. That is developed. हम इसको scale development भी बोलते हैं technical language में that we are developing the scale. तो आपने अपना जब भी कोई research कर रहे हैं उस समय किसी दूसरे का questionnaire adopt करेंगे या फिर है ना questionnaire अपना develop करेंगे. But if I am talking of developing a new question, standard questionnaire, that is equal to one PhD thesis. अगर आपने वहाँ पे मैं register करा दिया and it is product which is basically reliable and validated product and it is being used by other researchers for their research, then that particular scale development is equal to one PhD thesis. So that is having very high weight or equal to writing a one book. तो क्वेश्चनर बनाना इतना आसान काम नहीं है जो हम लोग नॉर्मली करते हैं कि 10-20 क्वेश्चन लिए इकट्ठे किए यहाँ से इकट्ठा किया वहाँ से इकट्ठा किया और लगे क्वेश्चन. दैट इज नॉट द वे टू डेवलप द क्वेश्चन. क्वेश्चनर बनाने के लिए काफ़ी ट्रिक्स हैं. इफ आई गेट सम टाइम आई कवर अ लिटिल बिट अबाउट द क्वेश्चनर डेवलपमेंट ऑल्सो टुडे. बाकी हम लोग पहले जो हमारा टॉपिक है दैट इज हाउ टू राइट अ गुड रिसर्च पेपर एंड गेट इट पब्लिश्ड, पहले उसे कंप्लीट करेंगे. I think we will be able to cover within 1 hour because already 20-25 minutes lecture is covered. I am not repeating that part. It was covered in the first session. So we will be taking the other part. After this complete, we will take a little about the research ethics, which is a general topic. So, no slides, nothing. We will generally discuss what are the research ethics available and what we should follow while we are doing any type of research, and followed by a little bit about the plagiarism. And then last, left over with the time, we'll go to the questionnaire. This is the schedule for today's session. So we come to the literature review. The question comes, why to write a literature? Why we should write a literature review? Last, if you remember in the last session, I told you basically from literature review, you can identify the gap. Is the purpose of doing the literature review basically restricted to identify a gap only, or it is used for some other purpose also? Quality or knowledge. What about the previous resources? Previous resources. What is the relationship between existing and the previous one? The relationship between the existing and the develop something new. We have to do something new. PhD में हम research कर रहे हैं और कुछ नया develop करना है तो फिर हम पुराना क्यों हम करते हैं research? हम पुराने काम को क्यों स्टडी कर रहे हैं? Knowingly, willingly, मतलब कई बार होता है ना हम क्या करते हैं आई वॉश कर लेते हैं आंखें बंद कर लो तो समझते हैं कि ये काम हुआ ही नहीं है चलो हम नया कर रहे हैं. तो कई बार क्या होता है कई बार जो रिसर्चर है वो मतलब देखना ही नहीं चाहता उस क्या काम हो चुका है. तो उस केसेस में या फिर है ना ऐसे केसेस में अगर लिटरेचर रिव्यू ना हो तो वी रीवर्क ऑन द सेम थिंग. रिसर्च इज री और सर्च, नो डाउट. रिसर्च इज री or search, that means I am doing the search again and again, that is true, but I am not looking for the same target again and again. I am not achieving the same goal again and again. If I have worked, if I have generalized some results that are valid for next 10 years, after 10 years you can go for the same type of research again because of the dynamic environment and dynamic changes coming into the scenario. ऐसे ही होता है. If I talk about today's scenario in the industry, after 10 years it will change. 10 साल पहले अगर हम manual system पे थे तो 10 साल बाद हम automated system पे आ गए. अभी हम लोग है ना आप देखिए हम automated systems में हैं लेकिन जल्दी से हम लोग AI पे move on कर रहे हैं. तो इसका मतलब अगले 10 साल में जो काम हो रहा होगा companies में और जो आज हो रहा है और जो आज से 10 साल पहले हो रहा था, तीनों को कंपेरिजन करूँ तो मेरे रिजल्ट सेम
मॉडल के ऊपर तीनों रिजल्ट्स जो हैं वो डिफरेंट आएंगे, है ना. सो इफ आई हैव पास्ड ऑन विद द 10 इयर्स ऑफ टाइम और 10 ईयर ऑफ 10 इयर्स हैज पास्ड, देन द सेम रिसर्च कैन बी रिपीटेड. नंबर टू, इट कैन ऑल्सो बी रिपीटेड इफ द रीजन, कंट्री और द कल्चर और एनवायरमेंट इज चेंज इन द सोसाइटी, ऑर्गेनाइजेशन, एनीवे इंडस्ट्री, सेक्टर, इंडस्ट्री. और इफ आई टॉक अबाउट वट एवर रिसर्च आई हैव डन इन द नॉर्दर्न इंडिया ऑन माई कस्टमर्स ऑफ ए पर्टिकुलर प्रोडक्ट दैट माइट नॉट बी वैलिड फॉर द साउथर्न इंडिया, द रीजन बिकॉज द प्रेफरेंसेज, द कस्टमर प्रेफरेंसेज आर चेंजिंग इन द नॉर्दर्न टू सदर्न इंडिया. इफ आई टॉक अबाउट द इंडिया विदिन इंडिया ऑल्सो, एंड द सेम रिसर्च कैन बी कैरिड आउट आउटसाइड द इंडिया ऑल्सो, बिकॉज द पीपल हु आर स्टेइंग आउटसाइड इंडिया हैव डिफरेंट प्रेफरेंसेज, है ना. वट एवर प्रेफरेंसेज आर देयर इन इंडिया, इट माइट नॉट बी द प्रेफरेंस इन द outside India, foreign countries, whatever I'm looking for. Asian countries ki baat karo, different type of culture and exchanges there. If I talk about the American countries, then it has different kind of culture and the requirements. So depending upon all this, I have to decide about the things. When I am doing the literature review, basically I am evaluating the prior work that has been done in the research area, and to show the relationship between the different existing works, to show the relationship between existing work and your work which you want to do, and to show the context for your research, I need a base. I need a base. That's why whenever we are doing the research, we are finding out what is the base research paper. That is called the base research paper. Why I call it as the base research paper? Because that paper is the building block of my research paper. I am taking out, if I have identified the gap from that particular paper, that means till the work which has been done by that researcher, I have to plus to that particular researcher's findings. तो वो मेरा base paper है, उसी के अंदर मैं उसको upgrade करूँगी. और उसने जो future scope में मेरा दे रखा था, उसको मैं plus या माइनस करके डिपेंडिंग अपॉन माय रिक्वायरमेंट, अपॉन माय इंटरेस्ट एरिया, उसी को मॉडिफाई करके मेरे अगले ऑब्जेक्टिव डेवलप हो. तो हम उस पेपर को कहते हैं बेस पेपर. चाहे वो हम थीसिस लिख रहे हो, चाहे हम, हो सकता है एक से ज़्यादा बेस पेपर हो आपके पास अगर आप थीसिस लिख रहे हैं तो, अगर आप रिसर्च पेपर लिख रहे हैं तो भी हो सकता है एक आपके पास बेस पेपर हो, दो बेस पेपर हो, पर कोई ना कोई बेस पेपर आपका बनता ही है जिसके बेसिस पे आपकी पूरी रिसर्च आगे की जो आपने ऑब्जेक्टिव निकाल लिया उसी के बेसिस पे आपका आगे फर्दर जो है मॉडिफाई हो जाएगा टाइटल. और जब वो मॉडिफाई होगा तो मेरा लिटरेचर क्या है, मुझे उस लिटरेचर के इन डेप्थ में जाना है. आई हैव टू गो इनटू द डेप्थ ऑफ दैट पर्टिकुलर लिटरेचर. व्हाई? बिकॉज इट माइट बी पॉसिबल व्हाट यू आर आइडेंटिफाइंग इज ऑलरेडी बीइंग डन बाय समवन एल्स, है ना. मैंने एक पेपर को लेके तो मैं चल नहीं सकती, हो सकता है कि वो काम भी किसी ने कर रखा हो, उसने नहीं कर रखा लेकिन किसी और ने कर रखा हो. दैट्स व्हाई वी से व्हेनेवर वी आर डूइंग द रिसर्च वर्क एट दैट टाइम ट्राई टू टेक आउट द पेपर पब्लिश्ड इन लेटेस्ट इयर्स, मोस्ट प्रोबेबली नॉट मोर देन 5 इयर्स. आज की अगर मैं, मुझे रिसर्च करनी है तो पिछले 4 साल या 5 साल के पेपर्स जो हैं वही मेरे लिए ज़्यादा वैलिड है, बिकॉज पिछले वाले रिसर्चर्स को तो एक्सटेंड करके इन ईयर्स में लेके कोई ना कोई तो आया ही होगा. अगर मैं उससे 5 साल से पुराने पेपर्स निकालूंगी तो हो सकता है थोड़े टाइम बाद तो उनकी रिपीटेशन का टाइम आ जाए. सो अवॉइड ओल्ड पेपर्स. ऐसा नहीं है कि 100% आप ओल्ड पेपर्स को कंसिडर ना करें, यू कैन कंसिडर बिकॉज दोस पेपर्स इटसेल्फ, बट try to take the papers published to the latest 5 years. अब जैसे pandemic आ गया, pandemic 2020 में आ गया, अब pandemic से पहले वाला paper उठा के मुझे फायदा नहीं होगा अगर मैं किसी ऐसे topic पे काम कर रही हूँ जो pandemic के बाद totally change हो गया, है ना. अब जैसे मैं organization में recruitment system की बात करूँ, जैसे ही pandemic आया तो हमारा online recruitment system हो गया, ऑफलाइन हमारा बहुत कम रह गया अच्छी कंपनीज में. बट डिपेंडिंग अपॉन द सेक्टर इन विच आई एम डूइंग द रिक्रूटमेंट प्रोसेस, आई हैव टू सी द पेपर शुड बी कंसिडर्ड आफ्टर द पेंडेमिक ऑन, डोंट गो बियॉन्ड द और प्रियर टू पेंडेमिक, अदरवाइज क्या होगा आपका रिक्रूटमेंट सिस्टम पूरा चेंज हो चुका है.
तो आपको फ्रूटफुल रिजल्ट नहीं मिलेंगे। नाउ द कॉमन मिस्टेक्स विच वी डू व्हाइल वी आर डूइंग द लिटरेचर रिव्यू। सो व्हेन वी डू द लिटरेचर रिव्यू इट बिकम्स अ समरी ऑफ एग्जिस्टिंग लिटरेचर। सो वी आर नॉट बिल्डिंग एनी रिलेशनशिप। जो है ना अपना रिसर्च पेपर लिखते हैं तो लिटरेचर रिव्यू कैसे लिखते हैं, सो एंड सो ऑथर एक लाइन, फिर दूसरा पैराग्राफ स्टार्ट हुआ सो एंड सो रिसर्चर ब्रैकेट में कॉमा में वो आ गया आपका, फिर उसके बाद उसका रिसर्च का आउटकम लिखते आपस में कोई लिंकेज नहीं है, दोनों रिसर्च का आपस में कोई लिंकेज नहीं है, एब्सोल्युटली डिफरेंट पैराग्राफ है, मीनिंग भी डिफरेंट आ रहा है, दे आर नॉट लिंक विद ईच अदर। व्हेन आई एम डूइंग द लिटरेचर रिव्यू फर्स्ट प्लीज गो थ्रू द papers, make that matrix in the Excel sheet which I told you, and then see what is the relationship. There should be flow between the two papers outcome. But those for that we can use those diagrams like lit maps and. हाँ वो फिर से खाने पड़ेंगे ना फिर अभी सिखाया नहीं ना अभी मैं उसको use करूँगी तो फिर ये वो भी सब. Research lab बेटा तो सब में relationships आ जाएंगे. बिल्कुल बिल्कुल sir. तो वो relationship मैं अभी नहीं करवा पाऊँगी because मैंने ये सब कराया नहीं है and I know you are not aware about that. जरूरी नहीं है कि आप एक ईयर का पहले लिखेंगे फिर दूसरे ईयर का लिखेंगे फिर तीसरे ईयर का, ईयर को असेंडिंग या डिसेंडिंग में लगाना जरूरी नहीं है, बट रिलेशनशिप जो है वो आपस में जरूर आना चाहिए। मीन्स अगर चार लोगों का मैंने आउटकम निकाला है दैट कैन बी इन वन पैराग्राफ if it is related with each other, उसको बोलते हैं knitted literature। एक ही पैराग्राफ में मैंने सारा का सारा लिख के दिया। पेपर में तो मुझे ज़्यादा जरूरत नहीं होती, 1/10 of the paper is around half or maximum to one page, ठीक है? So article is no reasons for giving including the citation। मैंने उसको डाल दिया बस मेरी जरूरत थी, मैंने अपनी मर्जी से डाल दिया बट मुझे उस पेपर की जरूरत में वो नहीं आ रहा। आर्टिकल इज साइटेड बट इट्स कंटेंट एंड रीजन फॉर बीइंग साइटेड आर नॉट गिवन। कई बार क्या करते हैं हम लोग पीछे बहुत बड़ा लंबा चौड़ा रेफरेंसेस की शीट लगी होती है लेकिन क्यों डाली हुई है। तो आर्टिकल हैज टू बी साइटेड बट यू शुड नो व्हाई यू आर साइटिंग इट। रिव्यू इज एग्जॉस्टिव साइटिंग बोथ बैड एंड गुड वर्क विद नो डिस्टिंक्शंस बिटवीन मेक डिस्टिंक्शंस बीइंग मेक। रिव्यू हैज टू मेनी जनरल रेफरेंसेस और रिव्यू हैज टू फ्यू स्पेसिफिक रेफरेंसेस। ये मिस्टेक्स हैं हम लोग जो नॉर्मली हो चाहे आप मैनुअली कर रहे हो उस समय इन क्वेश्चंस का आंसर आना चाहिए आपके लिटरेचर रिव्यू स्लाइड उसमें डाल दीजिए। सर सब आप ले लेंगे तो मेरे पास क्या रहेगा? फैकल्टी का मन में एफडीपी में डाल दीजिए। बहुत मेहनत करके कई साल में इकट्ठा करके चीजें बनाई है। मैं फोटो खींच लूंगा वही बात है। व्हाट डू वी ऑलरेडी नो इन द इमीडिएट एरिया कंसर्न। What are the characteristics of the key concepts on the main factors of the variables? What are the relationships between these key concept factors or variables? What are the existing theories? Where are the inconsistencies or other shortcomings in our knowledge and understanding? So these are the factors which should be answered if you are writing any of the research paper from the literature. Your literature review should answer these questions and inka jo answer milega usko closely knit kar dijiye aapka literature review tayar theek hai। What views need to be further tested, what evidence is lacking, inconclusive, contradictory or too limited, why study the research problem, here further study the research problem, what contribution can the present study be expected to make, what research designs or methods seem unsatisfactory in the
current research that is already done research. क्योंकि कुछ unsatisfactory आएगा तभी तो आप future में बढ़ेंगे उसके लिए. So that point is to be. यहाँ पर आने के बाद अगर graph now we come to the characteristics of poor literature review. जो हम लोग सब गलती करते हैं, मैंने भी बहुत किया स्टार्टिंग में, सर इनिशियल आई यूज टू डू दिस मिस्टेक्स. इट्स ओनली अ समरी ऑफ द प्रेयर रिसर्च. मेरा जो पहला पेपर था वो ऐसे ही था, समरी लिखी थी फर्स्ट पेपर का, बेस्ट पेपर जिसकी वजह से पीएफ में यूएन नंबर भी आया. पहली रिसर्च जो थी वो मेरी कॉन्ट्रैक्ट लेबर के ऊपर थी, फर्स्ट रिसर्च जो मैंने की थी, एंड दैट वाज ऑन द मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज. उसमें मुझे तकरीबन 3 महीने मुझे डेटा कलेक्शन में लगे. आई वेंट टू 35 इंडस्ट्रीज एंड टॉक विद द कॉन्ट्रैक्ट लेबर, एंड देयर आई केम टू नो कॉन्ट्रैक्ट लेबर 6 महीने के लिए काम करती है. 6 महीने में 2 दिन कम होते हैं तब उसको निकाल देते हैं कंपनी वाले, क्योंकि ये रूल है अगर किसी भी लेबर ने 180 दिन पूरे कर लिए तो उसको परमानेंट करना पड़ता है, रोल्स भी लेना पड़ता है. तो वो क्या करते हैं, हर कंपनी क्या करती है, एंड इट इज़ मैंडेटरी एज पर द स्टेट गवर्नमेंट एंड द सेंट्रल गवर्नमेंट, पीएफ कटेगा ही कटेगा. तो उनका जो भी सैलरी स्केल है, जब रिसर्च किया था मैंने 2010 में, तब तो उनका सैलरी स्केल 4800 रुपये हुआ करता था बस. तो उसमें से भी आप लगा लीजिए 8% तो उसमें कट जाता था पीएफ में. अब उन लोगों को ये नहीं पता होता था बिकॉज दे आर ऑन दैट पर्टिकुलर लेवल कि ये पीएफ कटा है तो ये वापस नहीं मिलता है. ये तो पता था ये डिडक्शन होती है हमारी, बट ये नहीं पता था कि इस डिडक्शन का हमें रिफंड भी मिलता है. तो क्या करते थे, हर 6 महीने बाद पहले पीएफ नंबर, जब भी आप दोबारा जॉब ज्वाइन करते थे नया पीएफ नंबर मिलता था. तो हम लोगों ने जब उनका स्टडी किया तो अब 6 महीने बाद दोबारा ज्वाइनिंग की, उन्होंने 1 हफ्ते का ब्रेक दे दिया, 1 हफ्ते के बाद दोबारा ज्वाइनिंग कराई तो नया पीएफ नंबर आ गया उनका. इस तरीके से बहुत सारा पैसा ऐसा था पीएफ ऑफिस के पास, अकॉर्डिंग टू देयर फिगर्स एट दैट पर्टिकुलर टाइम इट वॉज 35% पीएफ अमाउंट विच वॉज अनक्लेम्ड. अनक्लेम्ड का मतलब उनके पास ऐसा पैसा पड़ा हुआ था जो डेड अमाउंट की तरह पड़ा हुआ था, जिसको कोई क्लेम नहीं कर रहा था, एंड इन दैट 80% मनी बिलोंग टू द कॉन्ट्रैक्ट लेबर जो 6 महीने वाली साइकिल पे चलता था. तो उससे क्या हो रहा था कि उनको ये ही नहीं पता था. जब हम लोग 35 कंपनीज में गए, उन लोगों से हमने बात की, उनको हमें पता चला कि उनको कभी पीएफ मिला ही नहीं है. फिर पीएफ के फॉर्म्स इशू कराए गए जब उनको पैसा दिलवाया गया, ऑल दो कुछ 1000 रुपीज़ में ही उनको मिल रहा था, बट दे वर वेरी हैप्पी कि एक साथ उनको इतना अमाउंट मिला. And this particular topic was initiated with the help of my friend who was working in the PF offices at that time. कि हमारे पास 35% जो है वो हमारे पास पैसा है unclaimed पड़ा हुआ है, इसको कुछ करो. तो उस चक्कर में हमने उसको initiate किया था. बाद में उसी चीज़ को फिर आगे factor की तरफ उठाया गया और कई सालों बाद UN number को approval मिला कि UN number होना चाहिए, unique number होना चाहिए. Because उसकी वजह से क्या हो रहा है, employee जो है वो money को lost कर रहा है. And as you record, implemented after 10 or 20 years. तो उसमें क्या था, बट ऐसे टाइप की रिसर्च करने में यू नीड रिसोर्सेज बिकॉज पैसा बहुत लगता है. हर कंपनी टू कंपनी विजिट करने के लिए यू नीड मनी, लोगों से बात करने के लिए यू नीड मनी, बिकॉज उन्हें क्या लगता है, 1 घंटा अगर हम इनको दे रहे हैं ना तो हमारा तो 1 घंटे की झाड़ी गई. आपको अपनी जेब से पैसे देने पड़ते हैं जब जाके, तो वो बात करने को तैयार होते हैं, अदरवाइज बात करने को तैयार नहीं होते कि हमारा तो पैसा गया, आप हमारा आधा घंटा खा जाएंगे, आधे घंटे में तो हम इतने पैसे कमा लेंगे. बिकॉज उनके लिए जो है मनी इज द मैटर. तो ऐसे हम लोग कई बार क्या करते हैं, जब हम रिसर्च कर रहे हैं तो उस रिसर्च के अंदर मैंने कोई बैकग्राउंड रिसर्च नहीं किया, मुझे नहीं मालूम था तब लिटरेचर रिव्यू भी होती होगी. उसके बाद जब वो पेपर डेवलप हो गए, उसके ऊपर बेस्ट पेपर भी मिला मुझे, मैंने उसको प्रेजेंट भी किया, बहुत अच्छा रहा वो पेपर. उसके बाद जो प्रोफेसर आए थे उन्होंने मुझे समझाया कि लिटरेचर रिव्यू भी किया जाता है, आपके पेपर में लिटरेचर रिव्यू नहीं. तो कई बार क्या होता है, हम हिट एंड ट्रायल में चल रहे होते हैं, हमें नहीं पता होता कि क्या क्या बेसिकली प्रोसेस है. ये इसीलिए मैंने इसमें सारे पुअर लिटरेचर रिव्यू के फैक्टर्स डाले हैं, बिकॉज आई हैव फेस्ड ऑल दोस थिंग इन माय लाइफ व्हाइल व्हेन आई स्टार्टेड विद द, और इसीलिए वो किसी जर्नल में पब्लिश नहीं हुआ मेरे पास, तरीका ही नहीं था, वो जाता ही नहीं था, पेपर कैसे लिखा जाता.
and it was a very important research at the time. So it is only a summary of pair research. It does not show the relationship between each of the pieces of the research cited. It does not show the relationship between prior research and the current research being done. It is simply a chronological organization of the prior work. दूसरा पेपर जब लिखा तो मैं ये था, मैंने ये किया था नेक्स्ट पेपर, क्योंकि मुझे नहीं मालूम था कि नेटिंग नहीं की जाती, रिलेशनशिप भी फाइंड आउट होते जाते हैं, नो वन वाज देयर टू टेल मी, और किसी बुक में नहीं लिखा हुआ कि कैसे लिटरेचर भी लिखा जाता है. सो इफ आई टॉक अबाउट द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड लिटरेचर रिव्यू, इट ग्रुप्स सिमिलर इंफॉर्मेशन इन स्टडी वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ द सब्जेक्ट, shown the relationship between the work of different researchers, showing similarities and the differences between them. Tabhi aapka research ka literature hai wo complete hoga. ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि अगर आप अच्छे जर्नल्स में पब्लिश कराना चाहोगे पेपर तो रिजेक्शन के रीजंस हैं कुछ. नॉर्मली ज़्यादातर हम पेड वाले में जाते हैं तो कोई इतनी मिस्टेक्स निकालता नहीं है, बट अनपेड अगर आप किसी भी अच्छे जर्नल में पब्लिश कराना चाहेंगे तो यू शुड नो how to write the things. इसीलिए rejection बार बार आती रहती है, ये नहीं किया अभी आपने. एक साल से मेरा एक पेपर है एवी टी जर्नल में चल रहा है, अभी तो पब्लिश नहीं होने वाला है, पर एक साल हो चुका है उसको करते करते. Then selections for writing a literature review, ये कुछ मेरी तरफ से selections. Collect your references, easier in Excel, I've already showed it to you. Take notes of key points in article, books that may be useful or relevant for you. Put references in appropriate format, जो भी आपके journal की requirement है. First, choose the journal in which you want to publish the paper. Then download the do's and don'ts for the authors, guidelines for the authors download कर लीजिए. Then see what are their requirements. Accordingly you do it. ठीक है? So put references in appropriate format. जो भी उसने मांगा हुआ है जनरल के अकॉर्डिंगली, राइट अ रिसर्च आर्गुमेंट फॉर योर वर्क, वेरी नेसेसरी. दिस टेल्स बेसिकली व्हाई यू आर राइटिंग योर दिस रिसर्च पेपर. कट एंड पेस्ट रेफरेंसेस इन देयर अप्रोप्रिएट प्लेसेस इन द रिसर्च आर्गुमेंट. आजकल तो साइटेशन डायरेक्टली हो जाती है, ऑनलाइन आपकी वहां से लेंगे तो ऑटोमेटिकली नाउ हो जाएगा. एंड देन फाइनली राइट योर रिव्यू इन द ये फॉर्मेट मैंने ऑलरेडी आपको दिखा दिया है. दिस इज द वे हाउ यू कैन रिकॉर्ड योर रिसर्च पेपर्स व्हिच यू आर फॉलोइंग. सो वी कम टू द नेक्स्ट टॉपिक नाउ, दैट इज मेथडोलॉजी. वन वी कैन राइट पब्लिश रिसर्च लिटरेचर रिव्यू आल्सो ना. या वी कैन क्रिटिकल. हां बिल्कुल कर सकते हो सिस्टम. Peace, everyone.